गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ यू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे होंगे। एक्चुअली बताना चाहेंगे, आज से कुछ दिन पहले यानी कि लगभग परसों मैंने एक वीडियो अपलोड किया था। उसमें ऑलरेडी था विंडो एसी कार्यप्रणाली यानी कि विंडो एसी कैसे काम करती है, तो उसको मैंने एक्चुअली केवल बोर्ड पे बताया था। अभी आज उसका मैं प्रैक्टिकल कराऊंगा, तो आप लोग मेरे साथ बने रहे और वीडियो में दिखाते हैं यानी कि उसके अंदर क्या क्या पुर्जे लगे होते हैं, एसी कैसे काम करता है, सब कुछ अच्छे से डिटेल से बताएंगे। इसे क्या है, आपका वायरिंग डायग्राम है, जूम कर चलाओ छोटा सा यहाँ पे। ये क्या आपका है वायरिंग डायग्राम है। जब वायरिंग बताएंगे तो इसके बारे में बताएंगे, ठीक ना। अभी ये इसको पूरे को बोलते हैं टॉप कवर, ठीक ना। ऊपर का टॉप कवर के नाम से जानते हैं, तो इसको हम हटाते हैं, ठीक ना। चलिए आगे इसके अंदर क्या क्या लगा होता है देखिए। ये आपका क्या है, कंप्रेसर है, ठीक ना। इससे पहले मैं वहाँ बताता था, तो ये आपका देखिए कंप्रेसर है और ये आपका एक्यूमुलेटर है जो लिखवाए थे, है ना। ये आपका पूरा का पूरा कूलिंग, ये आपका कंडेंसर है, ठीक ना। कूलिंग वाले ये क्या है, कंडेंसर है, और ये कंडेंसर का क्या है, फैन है, ठीक ना। और ये देखिए आपका ये ब्लोअर है, ये आपका ब्लोअर फैन है, और ये आपका कूलिंग कॉइल है। अब इसकी पाइपिंग के बारे में थोड़ा समझ लेते हैं, ध्यान से देखिएगा। यहाँ से जो आपका देखिए ये वाला जो है आपका डिस्चार्ज लाइन है, और ये वाला जो है सक्शन लाइन है। जब हमारा कंप्रेसर चलता है तो यहाँ से गैस क्या करता है, ये फेंकता है, ठीक ना। जब यहाँ से गैस फेंकता है तो गैस जाती है इस तरीके से होके, ये दिख रहा है ना, कंडेंसर के अंदर, ठीक। कंडेंसर में जाती है और कंडेंसर से होते हुए वापस ये दूसरी लाइन से, इधर दिखाओ थोड़ा सा, ये कंडेंसर से होते हुए वापस ये लास्ट वाली लाइन से, ठीक ना। इससे आपका इन हो रहा है, इससे क्या हो रहा है, आउट हो रहा है, ठीक ना। ये जो आपका लगा हुआ है ये एक फिल्टर होता है, यहाँ दिख रहा है ना, नीचे अंदर करो, नीचे देख लो, ये दिख रहा है ना आपका, ये एक प्रकार का फिल्टर है। यहाँ से होके अब देखिए यहाँ पे आपका कैपिलरी लाइन है, देख रहा है ना, ये कैपिलरी लाइन है यानी कि पतली पाइप। यहाँ से आपका गैस का फोर्स क्या हो जाता है, बिल्कुल बदल जाता है। और बदलने यानी कि यहाँ से गैस जो होती है हमारी किस रूप में हो जाती है, वाष्प के रूप में, और वाष्प के रूप में होते हुए आपकी कहाँ आती है, यहाँ प्रवेश करती है कूलिंग कॉइल में। तो ये कूलिंग कॉइल बिल्कुल क्या होता है, ठंडा होता है। जब ठंडा होता है तो हमारा ये देखिए, इसमें सर दो है, हाँ कैपिलरी 2 4 भी होती हैं, इसकी साइज के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक ना। तो ये दो हिस्सों में हमारा इसका जो है ना, 2 पार्ट में है कूलिंग कॉइल। इसमें कितने हैं, 2 पार्ट में, इसलिए 2 लगाए गए, ठीक ना। इसके बाद से इसमें गैस जाती है, देखिए यहाँ से इनपुट हो रहा है ना, इधर लाइए यहाँ देखिए, ये आपके गैस यहाँ से जाके क्या कर रहे हैं, यहाँ पे आपके जाके यहाँ पे इनपुट कर रहे हैं, ठीक ना। 2 लाइन द्वारा क्या कर रहे हैं, इनपुट यहाँ से इसमें और इसमें। अब इनपुट करेगी, इनपुट करने का इसमें पूरा का पूरा गैस घूमती है, पूरा कूलिंग कॉइल ठंडा होता है। ठंडा होने के बाद यहाँ से देखिए वापस हमारी जो है एक लाइन तो हमारी यहाँ इनपुट हो गई और एक लाइन यहाँ इनपुट हो गई। 2 लाइनें है ना, एक पहली लाइन इन दोनों में और दूसरी लाइन इन दोनों में, ठीक। अब देखिए ये हमारी आउटपुट है, यानी कि घूमने के बाद गैस 2 से इसके अंदर जाएगी और 2 से इसके अंदर, यहाँ से होते हुए वापस हमारी गैस इस तरीके से होते हुए, देखिए यहाँ पे पाइप है ना, ये पाइप नीचे गई, यहाँ पे दिख रहा होगा आपको, दिखाइए ध्यान से, हम दिखा दे रहे हैं, देखिए ध्यान से। ये जो पाइप जा रही है यहाँ से जा रही है ना यहाँ पे, और देखिए वहाँ नीचे जाके मुड़ रही है ना, वहाँ पे वो मुड़ी है। मुड़ने के बाद देखिए वही हमारी पाइप कहाँ आ रही है, वापस यहाँ पर आ रही है, और ये चली जाएगी कहाँ पे, आपकी वापस कंप्रेसर के अंदर। ये नीचे से देखिए यहाँ पे ज्वाइंट होता है इसका, दिख रहा है ना, इसके अंदर ये वाला ज्वाइंट होता है, ये कंप्रेसर में सीधा चली जाती है। फिर कंप्रेसर का ये मतलब यहाँ से फिर से फेंकेगी और ऐसे होके आपके ऐसे होते हुए वापस इसमें जाती है। तो ये क्रिया निरंतर चलता रहता है। पकड़िए आप, ये आपकी चार्जिंग लाइन है, ठीक है। इससे गैस चार्जिंग जब करते हैं तो इसका हम प्रयोग करते हैं। अब देखिए हमारी एसी काम कैसे करती है। जब हमारी ये कूलिंग कॉइल ठंडा होती है तो हमारे सिस्टम का इस तरीके से चलता है। ध्यान से देखिए कैसे होता है, इस तरीके से चलता है, ये वापस ऐसे चलता है, ठीक ना। जब ये चलता है तो यहाँ से कमरे की हवा को खींचता है, ठीक ना। जब खींचता है तो यहाँ जब हवा जाएगी तो हवा पूरी बिल्कुल ठंडी, क्योंकि आपका ये जो सिस्टम होता है बिल्कुल ठंडा होता है, ठीक ना। जब ठंडा होगा, जब यहाँ से जाएगी तो हवा भी क्या होगी, ठंडी होगी। अब ठंडी हवा वापस इस रास्ते से निकलकर बाहर आ जाती है। ये आपका वेंटिलेशन विंडो है जो मैं बता रहा था। वेंटिलेशन विंडो एक नोब द्वारा ये बंद होता है, ठीक ना। इसका सिरा बिल्कुल बाहर से होता है। यहाँ कंटेक्ट देखिए यहाँ से खुला हुआ है, दिख रहा है ना यहाँ पे, यहाँ पे देखिए आपका ये सिरा जो है इस तरीके से खुला हुआ है, ठीक ना, ये वाला। तो जब हमको कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा ज़्यादा हो जाती है कमरे में, तो हम जब इसको खोल देते हैं इस तरीके से, तो होता है कि इस रास्ते से होते हुए हमारी ऑक्सीजन जो होती है कमरे में आ जाती है, ठीक ना, और कार्बन डाइऑक्साइड इसी रास्ते से बाहर निकल जाती है। इतना जो हिस्सा होता है ये हमारा, ये जो पार्टीशन है देख रहे हैं ना, यहाँ से यहाँ तक जो पार्टीशन होता है ये हमारा होता है कमरे के अंदर, और ये इधर का हिस्सा बाहर। तो बाहर हमारा ऑक्सीजन जब लाना होता है तो इसको हम खोलते हैं वेंटिलेशन विंडो को। ये इसका जो लॉक होता है, इस पे जो खुला हुआ हिस्सा दिख रहा है ना यहाँ पे नॉब, इसका जो लॉक होता है ये सीधा बाहर का होता है, ठीक ना। यहीं से हम इसको हिलाते हैं तो ये आपका जब इधर करेंगे तो ये खुल जाएगा, जब इधर करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, बंद हो जाता है, ठीक ना। तो इस तरीके से होता है। पकड़िए, जब वेंटिलेशन लगाएंगे सर तो वो खुला अवस्था में छोड़ देंगे हम? हाँ, कुछ देर स्टॉप कर लीजिए।
चाहे इसकी जो पाइपें होती है किसकी होती हैं, कापर की बनी होती हैं, और जो स्क्रॉल कवर होता है इसके ऊपर का ये किसका बना होता है, एल्यूमिनियम का, ठीक ना। सेम वैसे इसमें होता है, बशर्ते ये गर्म होता है और ये ठंडा होता है। अब गर्म क्यों होता है मैंने बताया है, इधर अत्यधिक प्रेशर होता है, ठीक ना, क्योंकि यहाँ पे कैपिलरी लाइन लगी होती है, तो कैपिलरी लाइन में जब गैस जाती है तो बिल्कुल इधर फोर्स बहुत ज्यादा ही बढ़ जाता है, ठीक ना। यहाँ गैस हमारी क्या होती है, बिल्कुल फोर्स के साथ होती है, और वहाँ पे हमारी गैस जो होती है गर्म होती है। जब गर्म होती है तो गैस हल्की हो जाती है, हल्की होने के कारण जब कैपिलरी में जाती है तो उसका रूप जो होता है वाष्प रूप में यानी कि हवा के रूप में बदल जाती है, और हवा के रूप में बदल कर फिर वापस इसमें जब आती है तो कूलिंग कॉइल को बिल्कुल क्या करती है, अपने अंदर पैक कर लेती है, और ये कूलिंग कॉइल जो है बिल्कुल ठंडा हो जाती है। अब जब यहीं से कमरे की गर्म हवा जब अंदर प्रवेश करती है, तो जब कमरे की गर्म हवा इसके अंदर प्रवेश करती है तो उसके अंदर की जो उष्मा होती है वो क्या हो जाती है, संघनित होती है। संघनित होने का जल का रूप लेती है। एक बच्चा हमसे पूछा था कि इसका पाइप यानी कि जो आपका पानी गिरता है कहाँ से गिरता है ना, तो हम दिखा दे रहे हैं, देख लीजिए ध्यान से। ये इधर होता है, कुछ साइड होता है, देखिए यहाँ पे छेद बना है ना, ध्यान से दिख रहा होगा, ये छेद है ना, इसी में आपका पाइप लगता है। और देखिए यहाँ पे नाली टाइप का बना है ना, यहाँ पे ये देखिए इधर से ऐसे सेम आई, ये थोड़ा सा कचरा यहाँ पर है, ये कचरा होता है यहाँ पे, देख रहे हैं ना, ये बिल्कुल नाली टाइप यहाँ से बना होता है, इसी से होते हुए छेद दिख रहा है ना यहाँ पे, ये देखिए ऐसे छेद है, तो पानी यहाँ से गिर कर सीधा ऐसे होते हुए इस तरीके से होते हुए वापस कहाँ चला जाता है, इस नाली से बाहर निकलता है, उसी में पाइप लगाई जाती है, ठीक ना। और वहीं से पानी गिरा तो आपका नीचे यहाँ पे जो छेद दिख रहा है यहीं से पानी नीचे गिरा लिया जाता है, आ रहा होगा, दिख रहा है ना यहाँ पे जी। तो इस तरीके से सिस्टम इसका होता है। ये थर्माकोल पे फिटिंग करते हैं क्यों, थर्माकोल पे यहाँ पे ये लगाया ताकि हिले ना, इसका मतलब अगर नीचे हम रबर का कुछ ना रखें तो जब ये चलेगा वाइब्रेट होगा तो आवाज आएगी, ठीक ना। थर्माकोल लगाने से आवाज नहीं ये सब थर्माकोल ही तो बिल्कुल। इसके ऊपर भी थर्माकोल होता है ताकि इसकी हवा बाहर ना निकल सके, ठीक है। जितनी भी हवा यहाँ से खींचेगा इस तरीके से, टोटल हवा खींच के इसके ऊपर भी इस तरीके से थर्माकोल होता है, पूरी हवा बाहर निकलती है, ठीक ना। जितनी हवा यहाँ से खींचेगा वही हवा बाहर निकालेगा, ठीक ना। यानी कि जब ये कमरे की हवा यहाँ से खींचेगा तो जब इससे होकर हवा जाएगी, क्योंकि ये बहुत ही ठंडी होता है, जब इससे हवा जाएगी तो हवा बिल्कुल ठंडी हो जाएगी, ठीक ना। ठंडी होने के बाद इसी रास्ते से वापस बाहर आ जाती है, ठीक ना। यानी कि यहाँ से खींचता है, यहाँ से बाहर फेंकता है, खींचना और फेंकना ऐसी क्रिया इसकी चलती रहती है, ठीक ना। ये क्रिया इसकी चलती है, तो इसी कमरे की हवा को ये खींचता है और यहाँ से फेंकता है, ठीक ना। ये क्रिया निरंतर चलती है, और जितना स्पीड में ये चलता है उतना स्पीड में ये भी चलेगा। दिखा रहा है ना, एक मोटर यहाँ लगा हुआ है, तो इसी मोटर से दोनों चलते हैं। तो अब जितना तेज यहाँ कूलिंग होगा उतना तेज यहाँ हीटिंग होगा, मैंने बताया था कल का ना। तो उतना तेज जब हीटिंग होगा तो ये हीटिंग बाहर फेंकेगा, यहाँ से देख रहा है ना, ये यहाँ से ये क्या करता है कि बाहर की यानी कि वातावरण की हवा को यहाँ से खींचता है, फिर यहाँ से खींचता है, और क्या करता है इन सबको साथ में बाहर फेंक देता है। इसी स्थिति में कंडेंस ये कंप्रेसर भी गर्म होता है, क्योंकि इसके अंदर कॉइल होती है, जब चलेगा तो ये भी गर्म होता है, और गर्म में क्या करता है, ये बाहर से हवा लेता है, इधर से हवा लेता है, तो इसकी गर्मी को और साथ साथ इसकी गर्मी को टोटल क्या करता है, हवा जब फेंक गर्मी को टोटल हवा के रूप में बाहर फेंक देता है, ठीक ना। तो ये इसको ठंडा करने का काम करता है कंडेंसर फैन, और यहाँ से कमरे की गर्म हवा को वापस यहाँ से निकाल कर हवा को ठंडा करता है आपका ब्लोअर फैन। इसमें देख रहे हैं ये दांतें बने हुए हैं, इन दांतों की वजह से जो हवा होती है, देखिए मैं जब चलाऊंगा इस तरीके से तो यहाँ से हवा निकलेगी, ठीक ना। तो इस तरीके से होता है, यहाँ से हवा खींचता है और यहाँ से फेंकता है, ठीक ना। बस इसमें हवा जो होती है इसमें फंस जाती है। ये इसके ऊपर भी इसी तरीके से इसके विपरीत ढक्कन होता है जो लगा के इसके ऊपर हम इसको मतलब सेम इसी शेप का जैसे ये नीचे डिजाइन बनी है ना, जैसे ऐसे उसमें दूसरी डिजाइन बने जो कट जाएगा बिल्कुल, इसमें लॉक हो जाएगा इस तरीके से, ठीक ना। हाँ, थर्मोकोल का, और बस यही उसमें एक रास्ता सा बन जाता है, ठीक है, नाली टाइप का। ऑक्सीजन आने के लिए पाइप लगा होता है, ये आपको खुला रहेगा, नहीं बस ये वेंटिलेटर इसको खोल देते हैं, ठीक ना। इसको खोलने के लिए यहाँ पे नॉब होता है, जब इसको हम ऐसे करेंगे तो खुलेगा, जब इसे करेंगे तो बंद हो जाएगा, ठीक ना। स्टॉप करिए। कूलिंग कॉइल, ठीक ना, ये कूलिंग कॉइल होता है। पार्ट्स के टोटल नाम बता दे रहे हैं, कौन कौन सा पार्ट इसमें लगा हुआ है जी। तो ये जो आपका दिख रहा है ये क्या है, ब्लोअर, ठीक ना। इधर जो आपका बीच में है ये आपका है, ये आपका मोटर, ठीक ना। ये जो बीच में दिख रहा है ये सॉफ्ट होता है, जो दिख रहा है ना काला वाला, हटे थोड़ा सा, जो दिख रहा है यहाँ पे ये होता है सॉफ्ट, और इस पे ये जुड़ा हुआ है। इसके बाद ये आपका कंडेंसर फैन, इधर जो आपका दिख रहा है जिस पे हाथ रखे हैं लो, ये कंडेंसर है, ठीक ना। और ये जो आपका दिख रहा है ये कूलिंग कॉइल है, ठीक ना। ये जो पाइपिंग दिख रही है इसमें दिख रहा है पाइपिंग, ये सारी की सारी क्या है, इसके अंदर पाइपें हैं जिसमें गैस घूमता है, ये ठंडी होती है बिल्कुल, ठीक ना। ये इसको आपको बोलते हैं, ये होता है आपका फोम का कवर होता है जो कि हवा को क्या करता है यहाँ से बाहर निकालता है। तो एयर डायरेक्शन वे होता है, इसको हम रास्ता बोलते हैं। हवा निकालने के लिए एयर डिले वे होता है, यानी कि यहाँ से हवा बाहर निकलती है। आगे आते हैं तो ये आपका कंप्रेसर होता है, और ये इसकी है डिस्चार्ज लाइन, और ये आपका देखिए ये आपका जो जा रहा है ये वापस इनलेट होता है जिसको हम बोलते हैं यहाँ पे एक्यूमुलेटर, ठीक ना।
एक बार आप गैस का घूमना देख लीजिए कैसे होगा, फिर से मैं बता दे रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले जब कंप्रेसर चलता है तो गैस यहाँ से निकलती है, ठीक ना, निकलकर इस तरीके से होते हुए यहाँ से होते हुए ऐसे देख रहे हैं ना, ऐसे होते हुए यहाँ से जाती है इस रास्ते से होते हुए और वापस यहाँ आती है। यहाँ से कहाँ प्रवेश करती है, आपके कंडेंसर में प्रवेश करती है, ठीक ना, इधर प्रवेश करती है और प्रवेश करने के बाद वापस यहाँ देख रहे हैं नीचे बिल्कुल अंतिम सिरे से ये जो सिरा दिख रहा है, यहाँ से दिख रहा ना ये सिरा, यहाँ से क्या होती है, आउट होती है। आउट होने के बाद यहाँ देखिए कैपिलरी लाइन लगी है ना यहाँ पे, इस कैपिलरी लाइन से क्या होती है, अंदर आती है, ठीक ना। यहाँ से होते हुए ये आपकी गैस जो होती है सीधा कैपिलरी लाइन से होते हुए कहाँ जाती है, कूलिंग कॉइल में। तो कूलिंग कॉइल में देखिए 2 हिस्से हैं इसके, ये 2 हिस्से से एक से होता है, यहाँ से देखिए इसमें जाती है, इस वाले हिस्से में, नीचे वाले में दिख रहा ना यहाँ से, और एक से जो होता है ये वाला से, इससे होकर इसके अंदर प्रवेश करते हैं, ठीक ना। इसके बाद से इसमें घूमती है और इसको क्या करती है, बिल्कुल ठंडा करती है। हटाइए थोड़ा पैर, ठंडा करने के बाद देखिए वापस इन दोनों से जो ये दोनों दिख रहे हैं, ये दोनों पाइप है इससे और नीचे वाले से, ठीक ना, वापस गैस इसमें जाती है और इससे होते हुए कहाँ चली जाती है, ऐसे होते हुए वापस एक्यूमुलेटर में। देखिए एक जो सक्शन वाली लाइन होती है वो मोटी होती है और जो आपकी डिस्चार्ज में होती है वो पतली होती है, ठीक ना। बस जो एक्यूमुलेटर इसका काम क्या होता है, एक्यूमुलेटर का काम क्या होता है, गैस को अपने अंदर स्टोर करना और उसको लिक्विड के रूप में वापस चेंज करना, ठीक ना। यही टूप है, ठीक ना। जितने भी हैं लोग टोटल तो आ गए होंगे लगना यहाँ से, किसका